महिला बॉक्सर लवलीना बोर्गोहेन गुजरात फर्स्ट साथ खास बातचीत महिला जमने ओलम्पिक उलं, में मेडल प्राप्त करे लवलीना जी गुजरात फर्स्ट में आपका स्वागत है क्या कहेंगे जिस तरह हमको ये जो कॉमनवेल्थ गेम्स में हम यजमानी मिली है गुजरात को अहमदाबाद को भारत को किस तरह देखते हैं इसको ये हमारे सिर्फ गुजरात के लिए नहीं पूरा देश के लिए एक बहुत बड़ा एक बड़ी बात है क्योंकि यहाँ कॉमोनल गेम्स होने जा रहा है और इससे बहुत सारे बच्चे निकल के आएंगे जिस क्योंकि जब एक कंट्री होस्ट करता है कोई भी इवेंट और जैसे ये कॉमोनल गेम्स एक बहुत बड़ी इवेंट है तो इसमें बहुत सारे बच्चे के लिए भी बेनिफिट होगा उसको देखेंगे क्योंकि जब दूसरे कंट्री में होते हैं हर किसी को वहाँ जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है लेकिन जब इंडिया में होते हैं बहुत सारे लोग यहाँ इन्वॉल्व हो सकता है छोटे छोटे बच्चे जब कॉम्पिटिशन देखेंगे वो इंस्पायर होंगे आने वाले टाइम में वो भी खेलने की कोशिश करेंगे और बचपन में जब हम देखते थे कि टी में कॉमनवेल्थ गेम्स हो रहा है एशियन गेम्स हो रहा है तो हमें भी ऐसा होते थे कि हम भी कर सकते हैं तो वो अभी इंडिया में हो रहा है तो वो देख के बहुत अच्छा लग रहा है और हर तरीके से ये स्ट्रोंग होगा एक स्पोर्ट्स एनवायरनमेंट बनेगा जिससे आने वाले टाइम में ओलंपिक का भी सोच रहे वो भी होने, हो मतलब होने का बहुत सारा चांस है तो वो भी हो सकता है તો યે સ્ટેપ બાય સ્ટેપ આગળ بڑھ રહે છે વો હમારે દેશ કા ઇકોનોમિક સિસ્ટમ ભી બહોત ચેન્જ કરેગા ઓર હમ જો ઇન્ડિયન ડાયરેક્ટ હમ અપને આપકો રિપ્રેઝન્ટ કર પાએંગે વો એક બહોત બહોત બડી બાત હે યસ તો આ થા लवली ના બોર્ગોહેન જેઓ આસામ થી ભારતીય જે એક મહિલા બોક્સર તરીકે ખ્યાતનામી પ્રાપ્ત કરી છે અને ખાસ જે રીતે કોમનવેલ્થ ગેમ માં યજમાની મળી છે ગુજરાત અમદાવાદ અને ભારત ને તેઓ ખુશી વ્યક્ત કરી છે અને આના થી આવનારા દિવસો માં સ્પોર્ટ્સ માં ઘણો ફરક પડશે કેપસન વિકી ઠાકોર સાથે कड़िया गुजरात फर्स्ट गांधीनगर